Assalamu alaikum everyone. This is Komal Kamal. Welcome back to my channel. जिंजर इज़ एंटी इन्फ्लेमेटरी, बैलेंस भी करता है इम्यून सिस्टम को, बायोएक्टिव कंपाउंड भी है, एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल प्रॉपर्टीज़ भी इसी में मौजूद हैं. जिंजर इज़ वेरी हेल्दी टू फाइट अगेंस्ट बैक्टीरिया एंड वायरल. इफ़ यू आर सीरियसली फेड अप कि बच्चों को फ्लू हो जाता है, कफ हो जाती है, यू मस्ट ट्राई दिस एंड थैंक मी लेटर. ग्रेट करें जिंजर को, 2 ड्रॉप्स हनी के स्पून में डालें और उसके बाद पिलाएं और फिर 2 से 3 दिन में फ़र्क देखिए. If you like my video, then do subscribe my channel. Thank you.